Good morning, everyone. We welcome you to Church at Home with LifeBridge. Once again, we want to thank God for this very beautiful day, a new life, and also this wonderful opportunity to come together as children of God and worship Him. Before we go into singing, I want to read out from the book of Joshua chapter 1, verse 9. Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go. Amen, amen, amen. जैसे कि हमने परमेश्वर के वचन से अभी सुना है कि ढाढ़स बांधे रखो, भय ना खाओ, क्योंकि परमेश्वर हमारे साथ है। हम जहां जहां जाएंगे वहां वहां उसकी उपस्थिति हमारे साथ बनी रहेगी। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। आए हम उसकी आराधना करें, उसकी स्तुति करें, क्योंकि वो स्तुति और हमारी आराधना की सिर्फ वही योग्य है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। प्रभु मेरे साथ है सदा, अब्राहम का प्रभु इज़ा।
हालेलुया। धन्यवाद हो प्रभु तेरे उपस्थिति के लिए प्रभु जी, धन्यवाद हो प्रभु तेरे उस सब वादों के लिए प्रभु जी, तेरा धन्यवाद करते प्रभु जी, तेरा धन्यवाद करते प्रभु जी, तेरे अनुग्रह के लिए प्रभु, तेरे दया के लिए हालेलुया हालेलुया। प्रभु तेरी स्तुति हो प्रभु, तेरी महिमा हो हमारे जीवन के द्वारा प्रभु जी, तेरी महिमा हो यीशुआ। धन्यवाद धन्यवाद हो यीशु, praise the Lord, hallelujah. Lord, today we want to thank you for what you are doing in each of our lives. Thank you that through it all you have been there with us. Through the ups and the downs, the victories and the failures, you still love us, Lord. Thank you that even when we are faithless, you remain faithful. Help us to remember that when we are still in your presence and when we trust you, there is restoration. Continue to give us the strength and the grace to do your will and know that even in the chaos and confusion, you're sovereign. There's none but you, Jesus. Praise the name of our Lord and Savior Jesus Christ. हमारे प्रभु और उद्धारकर्ता यीशु मसीह के नाम में हम प्रभु का धन्यवाद करते हैं। What a wonderful privilege and an opportunity for us as God's people to once again celebrate the resurrection of our Lord Jesus Christ on the first day of this week. प्रभु परमेश्वर के बच्चे होने के नाते हमारी जिंदगी का यह सौभाग्य है कि एक बार और हम उस पुनरुत्थान के दिन का उत्सव मनाने के लिए आए हैं। As we come to the meditation and study of God's word, let us open our heart to the Lord so that God can speak to us and he can fill us with his goodness and with his mercies. और क्यों ना जब हम परमेश्वर के वचन का मनन करने के लिए आ रहे हैं, हम अपने आप को तैयार करने के लिए अपने दिलों को खोल के रखें कि परमेश्वर अपनी करुणा के अंदर, परमेश्वर अपनी मर्जी के अनुसार हमसे बातचीत करने पाए। I cannot help but realize how difficult times we live in today in human history. मैं बिल्कुल बताना चाहूंगा आज हम मानव इतिहास की सबसे जटिल मुसीबत की घड़ी में आज खड़े हैं। When you look around the world, there is so much of uncertainties, so much of crisis, so much of difficulties. आप संसार को नजर दौड़ा के देखें तो कितनी सारी मुसीबतें हमारे चारों ओर हैं, ये कठिनाइयां हैं जो आज हम सबको घेरे हुए हैं। Today we're going to study about how we can navigate through these difficult times in our lives. और आज हम ये सीखने जा रहे हैं कि इन कठिन समय के दौरान हम अपनी यात्रा कैसे जारी रख सकते हैं। And as I looked into the scripture, there was no better portion to read and study today than the book of Ruth, chapter 1, verses 1 to 5. और जब मैंने परमेश्वर के वचन को देखा तो रूत एक, एक से पांच के अलावा मुझे और कोई भी ऐसा भाग नहीं मिला जो आज के समय के लिए बिल्कुल सही बैठता हो। So turn with me to your Bible, book of Ruth, chapter 1, verses 1 to 5. इसलिए आइए जल्दी से निकालेंगे हम रूत की किताब, उसका पहला अध्याय, एक से लेकर पांच तक के पद। Now it came to pass in the days when the judges ruled that there was a famine in the land. And a certain man of Bethlehem, Judah, went to dwell in the country of Moab, he and his wife and his two sons. The name of the man was Elimelech, the name of his wife was Naomi, and the names of his two sons were Mahlon and Chilion, Ephrathites of Bethlehem, Judah. And they went to the country of Moab and remained there. Then Elimelech, Naomi's husband, died. And she was left and her two sons. Now they took wives of the women of Moab. The name of the one was Orpah and the name of the other Ruth. And they dwelt there about 10 years.
Then both Mahlon and Chilion also died. So the woman survived her two sons and her husband. जिन दिनों में न्याय लोग न्याय किया करते थे उन दिनों में देश में अकाल पड़ा तब यहूदा के बेतलहम का एक पुरुष अपनी स्त्री और दो पुत्रों को लेकर मोआब के देश में परदेशी होकर रहने को चला उस पुरुष का नाम एलीमेलेक उसकी पत्नी का नाम नयोमी और उसके दो बेटों के नाम महलोन और किल्योन थे वे एप्राती थे अर्थात यहूदा के बेतलहम के रहने वाले थे वे मोआब के देश में आकर वहां रहे नयोमी का पति एलीमेलेक मर गया और नयोमी उसके दोनों पुत्र रह गए उन्होंने एक मोआबिन स्त्री से विवाह कर लिया एक का नाम ओर्पा और दूसरी का नाम रूत था फिर वे वहां कोई 10 वर्ष रहे जब महलोन और किल्योन दोनों मर गए तब नयोमी अपने दोनों पुत्रों और पति से रहित हो गई Life's lessons are one of the best lessons we can learn than what any university can teach us. हमारी जिंदगी में मिलने वाले सबक किसी भी विश्वविद्यालय से मिलने वाले हर अध्याय से बेहतर और महत्वपूर्ण होते हैं. Part of the reason why God's word narrates all these struggles of God's people and how they face difficulties in their lives is to show us how God can help us to overcome and face our difficulties. और जब हम बाइबल में इस प्रकार लोगों की जिंदगी में आने वाली समस्याओं और दुविधाओं के बारे में जब इतना ब्यौरा लिखा गया है तो इसके पीछे एक मकसद ये है कि परमेश्वर हमें किस प्रकार इनसे निकाल और चला सकता है ये बताता है When we go through difficult times in our lives, it is so easy to succumb to the pressure and compromise the will of God, compromise the plan of God, and deviate our focus away from God. जब हमारी जिंदगी में कोई भी कठिन समय आता है तो ये बहुत ही संभव हो सकता है आसान हो जाता है कि हम उस परिस्थिति के दबाव में पड़कर समझौता करना और परमेश्वर के मार्ग से भटकना शुरू कर सकते हैं I want to encourage you today as God's people that we need to be a student, not a victim in our difficult times. और आज मैं प्रार्थना आपके लिए करूंगा कि हमें ऐसे समय में केवल विद्यार्थी बनना है उनके बीच में दमन के प्रभावी नहीं बनना है Someone wrote like these amazing words of wisdom. और किसी ने बहुत ही अच्छे बुद्धि से भरे ये वचन कहे A victim says, Why did this happen to me? एक अपराधी या शोषित कहता है मेरे साथ ये क्यों हुआ Whereas a student says, What can I learn from this? लेकिन एक विद्यार्थी कहता है कि मैं इसके द्वारा क्या सीख सकता हूं A victim complains he is being treated unfairly. शोषित ये देखता है कि मेरे साथ पक्षपात हुआ है But a student thanks God he is not being treated as he deserves. लेकिन विद्यार्थी परमेश्वर का धन्यवाद करता है कि उसे पता है उसकी योग्यता के अनुसार बर्ताव नहीं मिला A victim tries to get even with those who have hurt him. और जो शोषित है जो उसे चोट पहुंचाते हैं उनके विरोध में अपना बुरा व्यवहार दिखाता है Whereas a student seeks to serve others in the midst of his difficulty. लेकिन एक विद्यार्थी कठिनाई के बीच में भी दूसरों की सेवा करने का मन दिखाता है A victim believes that the game of life is stacked against him. और हमेशा शोषित यह समझता है कि ये जिंदगी का जो खेल है उसी के विरोध में चल रहा है But a student believes that God is at work even in the worst situations of his life. लेकिन विद्यार्थी ये जानता है कि जिंदगी की सबसे जटिल घड़ी में भी परमेश्वर उसके साथ है So I want you to think whether you are a victim or whether you are a student. तो आप सोचें कि आप एक शोषित हैं या आप एक विद्यार्थी हैं. I always quote this wonderful saying that somebody said, "We cannot control what happens to us." मैं हमेशा इस कथन को हमेशा मैं कहा करता हूँ. हम उस पर नियंत्रण नहीं कर सकते कि हमारे साथ क्या हो रहा है. But we can control how we or how I respond to it.
लेकिन मैं इस पर जरूर नियंत्रण रख सकता हूं कि मेरी प्रतिक्रिया कैसी हो. And so when we read from the scripture that we have read today, we see something like that has happened to a woman named Naomi. और जब हम इस वचन को पढ़ते हैं तो बिल्कुल ऐसी ही एक घटना नयोमी नामक एक स्त्री के संग घटती है. It is a love story that starts with trouble and misery and ends with gladness and joy. ये एक ऐसी प्रेम की कहानी है जो बहुत ही सकेती के साथ में मुसीबत के साथ शुरू होती है लेकिन अंत खुशी के साथ होता है. A man of God puts it like this. एक परमेश्वर का जन इसे इस प्रकार कहता है. It's an account, the book of Ruth or this particular story of Naomi is an account of anxiety, fear and love. ये जो किताब है, जो रूथ की किताब है, है वो एक जिज्ञासा का, डर का और प्रेम का एक लेख है. एंड कमिटमेंट दैट इन्फ्लेम्स द इमेजिनेशन. और एक ऐसे समर्पण का जो वास्तव में कल्पनाओं को भड़क देता है. एंड इट स्मूथ्स द सोल. और हमारे आत्मा को ठंडा करता है. इट बिगिन्स विद डिस्पेयर एंड एंड्स विद डिलाइट. ये हाँ निराशा से शुरू होता है लेकिन आनंद के साथ समाप्त होता है. The book of Ruth is only 4 chapters. It has only 85 verses altogether. और रूथ की किताब में केवल 4 अध्याय हैं, केवल 85 आयत. But it comprises all the various expressions of human emotions in this small book. लेकिन इस छोटी सी किताब के अंदर एक मनुष्य के अंदर आने सकने वाले सारी भावनाएं सम्मिलित हैं. Starts with heartache, broken hearted. टूटे हुए दिल से, हृदयाघात से शुरू होती है. And the story moves into something very intriguing and exciting. और जैसे जैसे बढ़ती है तो सब उत्सुकताएं बढ़ती चली जाती है. And then it moves into romance. उसके बाद में एक रोमांस में तब्दील हो जाती है. एंड देन फाइनली हैप्पीनेस. और अंत में खुशी आती है. बट व्हाट डिफरेंशिएट अ बॉलीवुड मूवी एंड द स्टोरी ऑफ नाओमी एंड द बुक ऑफ रूथ इज हियर वी सी गॉड्स हैंड बिहाइंड द सीन एट वर्क इन एंड थ्रू ऑल ऑफ दोस सिचुएशंस. लेकिन बॉलीवुड की एक फिल्म और रूथ की किताब अथवा नयोमी की कहानी के बीच का अंतर यह है कि इस कहानी के अंदर उसके हर कार्य में, हर जगह पर परमेश्वर का हाथ उनके साथ है. सो द हीरो ऑफ द स्टोरी इज नॉट रूथ और नयोमी और दीज पीपल बट द हीरो ऑफ द स्टोरी अल्टीमेटली इज गॉड हिमसेल्फ. तो इस कहानी का जो नायक रूथ नयोमी ये नहीं है, खुद परमेश्वर है. सो इन स्पाइट ऑफ द डिसीजंस वी मेक वी मस्ट रिमेंबर दैट द हीरो द की स्टार ऑफ आवर लाइफ इज गॉड. हमारी जिंदगी में हम कितने भी निर्णय लेते हो ये याद रखना कि हमारी जिंदगी का सबसे बड़ा नायक परमेश्वर स्वयं है. एंड सो एज वी हैव रेड द फर्स्ट 5 verses the story is set, the scene is set for us. और जैसे ही हमने ये 5 आयत पढ़े इस पूरी कहानी का परिदृश्य हमारे लिए तैयार हो चुका है. From this we can learn 3 lessons that we can apply for our lives today. इस अध्याय में से हम हमारी जिंदगी में लागू किए जा सकने वाले 3 सबकों को सीख सकते हैं. Lessons that we can learn for real life for today. How we can navigate through difficult times. एक ऐसे सबक या ऐसे पाठ जो हमारी जिंदगी के कठिन दौर में किस प्रकार हम आगे जा सकते हैं हमें बताते हैं. I learned the first lesson that hard times can happen any time. यहां पर रूथ की किताब को पढ़ने के बाद में जो पहला पाठ मुझे याद आता वो ये है कि कठिन समय किसी भी समय में आ सकता है. The book of Ruth begins with this note that anchors the story to a particular time and a particular place in the history. Ruth ki kitab jab shuru hoti hai to uska pehla pad itihas ke ek vishesh samay ki or kal ki or ishara karke shuru karti hai. Verse 1 it says during the time of judges there was a famine in the land.
और उसके पहले पद में लिखा हुआ है कि जिन दिनों में न्यायी लोग न्याय करते थे उस देश में अकाल पड़ा। एंड दैट मींस द स्टोरी टुक प्लेस आफ्टर जोशुआस डेथ। इसका मतलब ये जो कहानी है ये यहोशू की मृत्यु के बाद शुरू होती है। एंड बिफोर सौल बिकेम किंग। और साउल के राजा बनने से पहले समाप्त होती है। And when we read the book of Judges, we may be tempted to think that it was a godless time. और जब हम न्यायियों की किताब को पढ़ते हैं तो हम ऐसा समझने लग सकते हैं कि वो समय परमेश्वर रहित समय था। But that was not right entirely. लेकिन ये जो है पूरा सच नहीं है। We should think of it as a time when every man did what was right in his own eyes. As we read in Judges chapter 21 verse 25. और जिस प्रकार हम न्यायियों उसके 21 के 25 में पढ़ते हैं, इस प्रकार हमें पढ़ना है कि हर व्यक्ति ने अपने मन की इच्छा के अनुसार कार्य किया। As long as the judges ruled, the people served the Lord. जब तक न्यायी राज कर रहे थे, न्याय कर रहे थे, लोग सेवा में थे। But when a judge died, the Jewish turned again back into idolatry. लेकिन जैसे ही एक न्याय की मृत्यु होती इसराइल दोबारा मूर्ति पूजा की ओर फिर जाता। And so it was a repetition of obedience, disobedience. तो यहां पर हम आज्ञाकारिता और अनाज्ञाकारिता के दोहराव को देख सकते हैं। जजमेंट एंड सफरिंग। न्याय और सताव के बारे में। डिस्पर्सन एंड रिटर्निंग बैक टू द लॉर्ड। उनके निष्कासन या परमेश्वर की ओर वापसी के बारे में देखते हैं। एंड सो वी लर्न फ्रॉम दिस होल हिस्ट्री दैट थिंग्स कैन गो रॉन्ग इन द हिस्ट्री ऑफ पीपल और इन द पर्सनल लाइफ ऑफ द पीपल एट एनी गिवन मोमेंट। तो ये जो कहानी हमें ये बताती है कि चाहे इतिहास में कुछ होना होता हो या मेरी व्यक्तिगत जिंदगी में, ऐसे कठिन समय कभी भी आ सकते हैं। इन आवर फोन टुडे वी हैव अ डू नॉट डिस्टर्ब फीचर। आज हमारे फोन के अंदर एक फीचर है, डू नॉट डिस्टर्ब, तंग ना करें। एंड सो व्हेन यू एक्टिवेट द डू नॉट फीचर पीपल कैन नॉट कॉल यू। और जैसे ही आप डू नॉट वाला एक्टिवेट कर देते हैं तो लोग आपको नहीं बुला सकते। बट इफ यू हैव सर्टेन कॉन्टैक्ट्स इन योर लिस्ट, दे आर योर फेवरेट पीपल, दे कैन कॉल यू एनी टाइम। लेकिन आपके कुछ ऐसे लोग होंगे जो आपके चाहते हैं, आप चाहते हैं कि कॉल करें, आपकी सेटिंग के अनुसार वे आपको कॉल कर सकते हैं। सो इवन इफ यू हैव डू नॉट डिस्टर्ब टर्न्ड ऑन, दोस पीपल कैन स्टिल कॉल यू एट 1 AM इन द मॉर्निंग। तो वो लोग जिनके बारे में आपने उस सेटिंग में रखा है, सुबह सुबह 1 बजे भी आपको बुला सकते हैं। लेट मी टेल यू माय फ्रेंड्स, गॉड हैज पुट यू एज हिज फेवरेट इन हिज फोन And he can call you at any time. मैं आपको एक बात बताऊं, परमेश्वर ने अपने फोन में भी आपको पसंदीदा बनाकर रखा है, आप कभी भी उसे बुला सकते हैं। He can interrupt you and intercept your life at any given moment. वो किसी भी क्षण में आकर हस्तक्षेप कर सकता है, आपसे बर्ताव कर सकता है। In the book of Deuteronomy, chapter 28, verse 24. यदि हम व्यवस्था विवरण 28 के 24 को पढ़ते हैं, Moses warned the people that if they refused to obey the Lord, God would curse the land. मूसा ने लोगों को चेतावनी दी कि यदि लोग प्रभु की बात नहीं माने तो परमेश्वर देश पर शाप भेजेगा। He says the Lord will turn the rain of your land into falling dust. और वहां पर इस प्रकार लिखा है कि तुम्हारे देश की बरसात को वो उड़ती हुई धूल में बदल देगा। It will descend on you from sky until you are destroyed. और वो तब तक गिरती रहेगी जब तक कि आपका नाश न हो जाए। What does that mean? उसका मतलब क्या है? That the famine in the promised land didn't just happen. उस वायदे के देश में अकाल जो है, यूं ही अचानक से नहीं आया। It was more than just a natural disaster. ये एक प्राकृतिक आपदा से कुछ अलग था। God used the famine to send a very clear message to the people of God. परमेश्वर ने अकाल के माध्यम से अपने लोगों तक स्पष्ट संदेश पहुंचाया। And God did that throughout human history in the Bible. और बाइबल के अंदर पूरे मानव इतिहास में परमेश्वर ऐसा करता है। How about today? Can this God still do the same for us?
आज की बात देखिए, क्या ये परमेश्वर आज भी हमारे लिए ऐसा करता है या कर सकता है? God has a very unique way to call us and intercept us. परमेश्वर के पास हमें बुलाने, हमारे अंदर हस्तक्षेप करने का अपना विशेष तरीका है. God has a unique way of intercepting every barrier, every blockage we have put, and he can still enter in and do the work he wants to accomplish in our lives. हम चाहे कितने भी पाबंदियां, कितनी भी सीमाएं परमेश्वर पर लगाए हैं, परमेश्वर सक्षम है कि उन पाबंदियों को, सीमाओं को तोड़कर हमारी जिंदगी में हस्तक्षेप कर सकता है. So friends, we must always remember that God can intercept or intervene any moment. और इसलिए हमें याद रखना है कि परमेश्वर किसी भी क्षण हम में आकर हस्तक्षेप कर सकता है. The second thing I learned from this story, और दूसरी बात जो मैंने इस कहानी से सीखी वो ये है, that difficult times forces us to make difficult choices. कठिन समय हमें कठिन चुनाव करने का अवसर देते हैं. If you are Elimelech, यदि आप एलीमेलेक हैं, what would you do when a famine impacts your family? और जब आपके परिवार के ऊपर अकाल पड़ता है तो आप क्या करेंगे? The land around Bethlehem was some of the most fertile ground in the promised land. आप वायदे के देश के अंदर की भूमि को देखिए, यरूशलेम के चारों ओर की जो धरती थी बहुत ही उपजाऊ थी. A man who sincerely works hard can have enough crops to feed his family for a whole year. सच्चे मन से खेतीबाड़ी करने वाला व्यक्ति पूरे साल भर अपने परिवार को अच्छे से खिलाने लायक उपजा सकता है. But what do you do when a famine hits you suddenly? लेकिन अचानक जब अकाल आ पड़ा तो आप क्या करेंगे? Well, for Elimelech, the answer was simple. He took his family and moved to Moab because it was a land of good soil and adequate rainfall. और एलिमेलेक की बात करें, बड़े आसानी से उसने अपने परिवार को लिया और मोआब में जाकर बस गया, जो उस समय उसे बहुत ही उपजाऊ प्रतीत हुआ और जो था. If the famine had not happened, probably Elimelech and the whole family would have stayed there for few more months or few more years. यदि अकाल नहीं आया होता तो शायद एलीमेलेक और परिवार कुछ और महीने या कुछ और साल भी यहीं रहते. The fact that Elimelech was an Ephrathite may enlighten us a little bit more about this. हम इस तथ्य से थोड़ा और जानकारी पा सकते हैं कि एलीमेलेक एप्राती था. But what happened? Elimelech lost his life while he is seeking a livelihood and found a grave where he had sought a home. और लेकिन क्या होता है, अपनी जीविका बनाने कमाने के चक्कर में वो आकर कई भूमियां देखता है और एक कब्र की जगह पर आ पहुंचता है जिसे वो अपना घर बना लेता है. फ्रेंड्स, डोंट मेक अ ग्रेव इन आवर डिफिकल्टी और इन आवर ट्रबल. मित्रों, हमारी कठिन दौर में हम कब्रों पर आसरा करने वाले न बने. बट इन आवर डिफिकल्टी, इंस्टेड ऑफ फाइंडिंग अ ग्रेव, we can find the grace of God. लेकिन हम कठिन समयों के अंदर कब्र की बजाय परमेश्वर के अनुग्रह पर आसरा कर सकते हैं. Amen. Amen. It appears from the test that the things worked out for a while for Elimelech. यहां पर जब लेख हम पढ़ते हैं तो लगता है कि कुछ दिनों के लिए तो एलीमेलेक के लिए काम सब अच्छा चलता रहा. It is evident that they settled in the fields of Moab where they could find plenty of food and happily live. और हम देख सकते हैं कि वो मोआब में गए, वहां पर बस भी गए और अच्छे से जीना भी शुरू कर दिया था. Perhaps they were beginning to forget the famine which they left behind in Bethlehem and it is no more in their memory. और शायद वो इस जगह तक भी पहुंच गए थे कि वो जो अकाल है वो भूल चुके थे, उनके याद में वो समय अब नहीं रहा था. But suddenly, Elimelech dies. लेकिन अचानक एलीमेलेक की मृत्यु होती है. We are not told why or how, only that he died in Moab. हमें ये नहीं पता कि वो कैसे मरा, क्यों वो सब तरीका, लेकिन ये लिखा है कि वो मर गया. But he left Naomi without a husband and the two boys without a father.
और देखिएगा वो अपनी पत्नी को विधवा और अपने दोनों बच्चों को अनाथ बना विदा हो गया. And eventually these two boys married Moabite woman, one named Orpah and the other named Ruth. समय बीतने के साथ साथ दोनों बेटों ने शादी करी, एक का नाम ओरपा और दूसरी का नाम रूथ था. But then suddenly both the sons die and they are also buried in Moab. लेकिन उसके बाद इन दोनों बेटों की भी मृत्यु हो जाती है, उन्हें मोआब में ही दफना दिया जाता है. Suddenly 10 years have passed very quickly. और जल्दी आगे के 10 साल बीतते चले जाते हैं. We could all say the same thing because the days are long but the years seems to be very short. हम भी सबके बारे में ऐसा ही कह सकते हैं कि दिन तो हाँ लंबे हैं लेकिन हमारे वर्ष बहुत ही छोटे हैं. Verse 1 in Esther chapter 1 notes that Elimelech intended to emigrate to Moab for a while, for a short while. और रूत एक के एक को जब हम पढ़ते हैं तो वहां पे हम देख सकते हैं एलीमेलेक कुछ समय के लिए वहां से जाना चाहता था. That means Elimelech did not intend to leave Judah forever. इसका मतलब ये है कि एलीमेलेक यहूदा को हमेशा के लिए नहीं छोड़ रहा था. This was a temporary arrangement in a foreign land. ये केवल एक विदेशी जमीन पर तत्कालीन योजना थी. But God was very clear that Israelites were to have nothing to do with the Moabites. लेकिन परमेश्वर इस बात में स्पष्ट था कि इसराइल का मोआब के साथ में कोई लेना देना नहीं होना चाहिए. No Ammonite or Moabite may enter the Lord's assembly. None of their descendants, even of the 10th generation, may ever into the Lord's assembly. Never pursue their welfare or prosperity as long as you live is the command given by God. परमेश्वर ने ये आदेश दिया हुआ था कि कोई भी अम्मोनी हो, कोई भी मोआबी हो, वो कोई भी परमेश्वर के मंदिर में आकर आपके साथ में किसी भी प्रकार का मेल मिलाप न करे. आपके पास में उनका साथ, उनके साथ आपका संपर्क नहीं होना चाहिए. I am not sure whether Elimelech intended in his heart to leave God or disobey his command when he decided to migrate to Moab. मुझे नहीं पता, ये बात स्पष्टता के साथ में नहीं है कि जब वो मोआब जा रहा था तो क्या एलीमेलेक परमेश्वर को भी छोड़ने का निर्णय बना चुका था. But the decision to move to Moab was a very radical, reckless decision by Elimelech. लेकिन मोआब की ओर जाने का निर्णय भी अपने आप में बहुत ही एक कड़ा और रुख का एक निर्णय था. In Genesis chapter 19, we read of Moab as an ancient enemy of Israel. हम उत्पत्ति 19 के अंदर इस मोआब को इसराइल के पुराने दुश्मन के तौर पर देखते हैं. We know Moab originated with Lot's incestuous relationship with his daughters. जब हम मोआब की बात करते हैं तो उसका जो जन्म है वो लूत के अपनी बेटी के साथ हुए गलत संबंध से उत्पन्न हुआ हुआ वंश था. And so Elimelech was leaving behind the land of the blessing of God to go and live among the pagans on the east side of the Dead Sea. और यहां पर देखिएगा एलीमेलेक परमेश्वर की आशीष की अपनी उस जगह को छोड़कर मृत सागर के पूर्व में स्थित इस अन्य जातीय देश में जाकर बस रहा था. Elimelech and his family would be exposed to the Moabite religion with its degrading idol worship and its gross sexual perversion. और आज देखिए एलीमेलेक और उस परिवार के सामने ये आशंकाएं, संभावनाएं आ सकती थी कि उस देश की मूर्ति पूजा और लैंगिक दूषितता के अंदर उनका संपर्क हो और वहां पतन की ओर वो जाना शुरू कर दें. I personally think that Elimelech understood all the risk that he was taking. मैं व्यक्तिगत तौर पर मानता हूं कि एलीमेलेक को पता था कि वो कौन सा जोखिम उठाने जा रहा है. But this was a temporary arrangement for the sake of his family. लेकिन उसने ऐसा अपने परिवार के लिए एक तत्कालीन योजना के तौर पे किया. What I learned from this situation that Elimelech and the decision he made. यहां पर जो एलीमेलेक ने निर्णय लिया उसकी परिस्थिति से हम मैं एक बात सीखता हूं. Is that circumstances does not allow us to make free choices without
having to face consequences. परिस्थितियां कभी भी हमको बिना परिणाम भुगते स्वतंत्र चुनाव करने का मौका नहीं देती हैं. When you disobey God's instruction, even for a while, even for a short while, even for a momentary pleasure, remember there is grave consequences. यदि आप परमेश्वर की इच्छा को, उसकी बात को थोड़े समय के लिए भी या फिर अपने क्षणिक सुख के लिए भी यदि आप तोड़ना चाहते हैं या तोड़ते हैं तो उसके परिणाम खतरनाक होते हैं. Do not compromise our values. Do not compromise the truth for which we stand. Do not compromise the commitments of our fathers and the covenant that God has made with us and for us and jeopardize the purposes of God. कभी भी हम समझौता न करें हमारे मूल्यों के साथ, हमारी जो परमेश्वर में कीमत है, हमारे बाप दादाओं ने जो कीमत रखी है, उनके जो समर्पण है, उनकी जो जीवनी है, उनमें हमें हमेशा कभी भी नुकसान पहुंचाए बिना हमें आगे बढ़ते रहने की कोशिश में रहना है. A man of God expressed 3 problems with the people of Israel. इसराइलियों के बारे में एक व्यक्ति ने 3 समस्याएं बताई. Number 1, the problem in Israel was not the lack of bread. पहली समस्या इसराइल में रोटी की कमी नहीं थी. Number 2, the problem was the lack of obedience to Jehovah. और दूसरी समस्या यहोवा की आज्ञाकारिता की कमी था. Number 3, this was not the first famine in the land flowing with milk and honey, and it would not be the last either. और तीसरी समस्या ये थी कि ये जो अकाल है दूध और मधु के बहने वाले देश में पहली बार नहीं था और अंतिम भी नहीं था. But you see, Elimelech had a good motivation, but it could not cancel the impact or the consequences of a bad decision. लेकिन देखिएगा, एलीमेलेक का उसकी जो मनसा थी वो तो सही थी, लेकिन उसके द्वारा जो परिणाम आने वाले थे उसको वो रोक नहीं पाया जो उसके गलत निर्णय से निकला. When I was serving as the principal of a large seminary with nearly 300 students, it was important for us to have a standing order or what we call the rule book. और जब मैं एक बड़ी सेमिनारी का प्रधानाध्यापक था जहां पे 300 से अधिक विद्यार्थी पढ़ते थे, तो ये हमारे लिए जरूरी था कि हम एक नियमावली बनाकर उनके लिए लिखित नियम उनके सामने प्रस्तुत किए जाएं. And we had students from various cultures of India, and we had few students from overseas. और भारत में से भी विभिन्न संस्कृतियों के और विदेश से भी विद्यार्थी वहां पढ़ते थे. Some of the students had some difference of opinion about the rules that we made. और जो भी हमने नियम बनाए, उनमें कुछ विद्यार्थियों को आपत्तियां भी हुआ करती थी. And they had their opinion about how this rule should be. और उनके पास में सुझाव हुआ करते थे कि ये नियम कैसे होना चाहिए. But I told them during the orientation week. लेकिन जब उनका ओरिएंटेशन हो रहा था पहला सप्ताह, तो मैंने इस प्रकार उनसे कहा. Pastor Johnson, who is translating for me, also was a student in the same seminary, so he understands what I'm talking about. अनुवाद कर रहे जॉनसन को भी उसी सेमिनारी में पढ़ने का मौका मिला है और ये जानता है कि मैं क्या कह रहा हूं. I told the students, you are free to have your opinion about the rules. मैंने विद्यार्थी को ये कहा कि नियम के बारे में आप अपने विचार बता सकते हैं. But you are not free to disobey the rules without consequences. लेकिन बिना परिणाम पाए, नतीजा भुगते आप इन नियमों को तोड़ने की अनुमति आपको नहीं है. You see, my friends, our motivation matter. हमारा जो मकसद है महत्वपूर्ण वो है. But in real life, our obedience matter more. लेकिन हमारी वास्तविक जिंदगी के अंदर आज्ञाकारिता उससे भी महत्वपूर्ण है. So I want to encourage you today from God's word that if you want to overcome difficulties and difficult times in life, stay true to the commands of God and the instructions of God and stay obedient to what God has asked you to do. और इसलिए मैं आप सबों को यह प्रोत्साहित करना चाहूंगा कि यदि आप परमेश्वर की आशीषों को पाकर आगे बढ़ना चाहते हैं, परमेश्वर के वचन में जो लिखा है वो जैसा कहता है हमें उसे मानने और उसकी लय में बने रहना चाहिए.
If you disobey God's rules and you think you can escape from the troubles, let me tell you, if you try to run away from the trouble will just follow you wherever you go. यदि आप सोच रहे हैं कि मैं परमेश्वर की आज्ञा तोड़कर मैं उससे दूर भाग जाऊंगा, बच निकलूंगा, तो मैं आपको बताऊं, आप समस्या को छोड़कर दूर नहीं भाग रहे हैं, वास्तव में समस्या आपके ओर करीब आ रही है। A change of the scenery or the environment or the background does not change the condition of my heart. हमारे चारों ओर के या फिर पिछली दीवार के दृश्यों को बदलने से मेरे दिल की हालत का बदलना जरूरी नहीं है। Whatever you were before is what you will be wherever you go next. आप जो भी पहले थे वही आप बाद में भी होंगे, आप जहां पर भी जाएं। I always hear my wife advising my children, especially my son who is with us now, telling him to have disciplines and routines in life because what you are now is going to be the routine and the disciplines of your life in future. मेरी पत्नी अक्सर मेरे बच्चों को हमें अनुशासन सिखाते वक्त यूं कहा करती है, विशेष तौर पे मेरे बेटे को जो आज हमारे साथ में है, कि और हमेशा इस प्रकार कहती है कि आज जो आप सीखेंगे, आज जो आप बनेंगे, वही आपके भविष्य में आपके लिए काम आने वाला है। We all feel the urge to change things when we encounter difficulties in life. लेकिन जब भी समस्याओं का हम सामना करते हैं, हम एक ऐसी परीक्षा में होते हैं कि बदल जाएं और सही लगेगा। Because of a small problem, many people want to leave their present wife and find a new wife. अपनी आज की थोड़ी समस्या की वजह से अपनी वर्तमान पत्नी को छोड़ दूसरी पत्नी को खोजने वाले लोग हैं। Or they are fed up with their all children or the present children that they want to have new children. या फिर अपने जो पुराने बच्चे हैं, आज के बच्चे, उनसे इतना थक चुके हैं कि वो और दूसरे नए बच्चे चाहते हैं. Or a new job. या फिर नई नौकरी. Or a new career or a new business. या फिर अपना नया करियर, एक नया व्यवसाय चाहते हैं. I know some people who even sell their house and go to a new house thinking that will solve their problem. और मैं ऐसे लोगों को भी जानता हूं, वो केवल इसलिए ये सोचते हुए कि नए घर में सब अच्छा हो जाएगा, पुराना बेचकर चले जाते हैं। Or they are not happy with the present church that they are part of. या फिर आज वो जिस कलीसिया में है उससे वो संतुष्ट नहीं है। Or they think, okay, if only we can get a new pastor as a pastor in our home. और उनके मन के अंदर ये भी है कि काश हमारे यहां पर अब नया पादरी आ जाता। We think if only we could make a fresh start, things would improve. और हम ये सोचते कि क्यों ना क्यों ऐसा हो जाता कि मैं नई शुरुआत करता तो सब कुछ सही हो जाता। And I'm not against fresh starts and new starts in life. जिंदगी की ऐसी नई शुरुआतों के खिलाफ नहीं हूं मैं। I'm not saying that change is bad for us. मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वो बदलाव या परिवर्तन हमारे लिए बुरे हैं। After all, we live in a changing world. इतना ही नहीं है, हम रहते भी बदलते हुए संसार में हैं। But change can be an excuse not to face the problems of life head on. लेकिन ये परिवर्तन एक बहाना बन सकती है कि उसकी बदौलत हम समस्याओं का सामना ही न करें। Last Sunday, our teaching team, Brother Don Lazarus, talked about how we need to face the truth in our life. और पिछले रविवार हमारे टीचिंग टीम के ही डॉन लैसरस ब्रदर ने बताया कि किस प्रकार हमें हमारे जिंदगी में उन चीजों का सामना करना है। Running away from our troubles rarely makes things better. हमारी समस्याओं से भाग लेना केवल तत्कालीन तौर पर लगता होगा कि सब बेहतर हो रहा है। Elimelech thought he would go to Moab, stay until the famine passed, and then he would come back home. एलिमेलेक ने भी यही सोचा था कि अब मैं मोआब चला जाता हूं और जैसे ही सब ठीक हो जाएगा मैं वापस आ जाऊंगा। But that has resulted in 3 graves in Moab. लेकिन नतीजा क्या निकला? मोआब में 3 कब्रें बन गई। His wrong decision meant he never made it back home. उसके बुरे निर्णय से क्या हुआ? कभी भी वो वापस नहीं आ पाया। Elimelech lost his life while seeking a livelihood. जीविका कमाने के चक्कर में एलिमेलेक जीवन को खो बैठा।
एंड ही फाउंड अ ग्रेव वेयर ही हैड सॉट अ होम। और इतना ही नहीं है, जहां घर बनाना चाहता था वहां कब्र बन गई। फ्रेंड्स, डोंट सीक द ग्रेव व्हेन द ग्रेस ऑफ गॉड इज इनफ टू सस्टेन यू वेयर ही हैज अपॉइंटेड यू एंड वेयर ही हैज प्लांटेड यू। मित्रों, कब्र को न खोजें जहां पर परमेश्वर ने आपके लिए स्थित करने के लिए, स्थिर करने के लिए अपनी योजना में अनुग्रह के साथ रखा है। द ग्रेस ऑफ गॉड विल नॉट टेक यू टू अ प्लेस वेयर द ग्रेस ऑफ गॉड cannot sustain you. परमेश्वर का अनुग्रह आपको उस जगह पर लेकर ही नहीं जाएगा जहां पर उसका अनुग्रह आपको चला न सके। Amen. Amen. And that brings me to the third lesson that we have learned from Elimelech's family. और इसके बाद में हम इस परिवार के द्वारा सीखने वाले तीसरे सबक में हम पहुंचते हैं। Difficult times prepare us for a great work of grace. ये कठिन समय ही हमें अनुग्रह के बड़े काम के लिए तैयार करते हैं। There's a mighty man of God by the name Oswald Chambers. Oswald Chambers नामक एक महान परमेश्वर के जन हैं। He wrote about the dance of circumstances. उन्होंने परिस्थिति के नाच के बारे में लिखा। What he meant is that the hand of God working through seemingly random events is like a rhythmic dance through the various circumstances of life. उन्होंने वहां पर क्या बताया वो ये है, जिंदगी में होने वाली हर घटनाओं में, परिस्थितियों में जब परमेश्वर का हाथ काम करता है तो वो एक लय के समान है, वो अपना काम जारी रखता है, काम होता रहता है। It was God who raised up the judges. परमेश्वर ही ने न्यायियों को खड़ा किया। It was God who sent the famine. परमेश्वर ही ने अकाल भेजा। It was God who gave safe passage to Moab. परमेश्वर ही ने उन्हें मोआब तक का पथ साफ किया। And it was God who decreed that the men of Elimelech, the three men of the family, should die there. और वहीं पर परमेश्वर का ही आदेश रहा कि उस परिवार के तीनों पुत्र वहीं मर जाएं। As far as we know, God never speaks directly to Elimelech. जैसा हमें पता है कि एलीमेलेक से परमेश्वर सीधे बात नहीं कर रहा है। And yet we see the unseen hand of God moving behind the events of Elimelech's family. लेकिन हम ये देख सकते हैं कि एलीमेलेक के परिवार के पीछे एक परमेश्वर का अदृश्य हाथ कार्य कर रहा है। I want to encourage you today that no matter what is happening in your life, God is still in control and he is watching and he is aware of everything that is happening in our life. मैं आपको ये बात कहकर प्रोत्साहित करना चाहता हूं, आपकी जिंदगी में चाहे कुछ भी क्यों ना हो रहा हो, परमेश्वर देख रहा है और उसके नियंत्रण में सब कुछ हो रहा है। Nothing escapes the eyes of God. परमेश्वर की नजरों से कुछ भी बच नहीं सकता। Even the most unlikely events in our lives are part of his plans for his purposes. हमारी जिंदगी की ऐसी घटनाएं जो हमें लगता था कि कभी नहीं होनी चाहिए, वो भी उसी की अनुमति का भाग है। When the family left Bethlehem, there were four of them. जब परिवार बेतलहम को छोड़ रहा था तो चार लोग थे। Three men and one woman. तीन पुरुष एक महिला। Elimelech, Naomi, Mahlon, and Chilion. Elimelech, Naomi, Mahlon, Chilion. But now Naomi has buried the three men in the mountains of Moab. लेकिन अब देखिएगा, Naomi ने तीन पुरुषों को मोआबी पहाड़ों में मिट्टी दे दी। In Ruth chapter 1 verse 13 we read. रूथ 1 के 13 में हम पढ़ते हैं। When she discusses her situation with Orpah and Ruth, if you want to take a pen and write in the chapter 1, next to Naomi's story, you can write this one word and that would be hopeless. और यदि आप अपने पेन से इस नयोमी, पहले अध्याय के नयोमी के पास में कुछ लिखना चाहते हैं, तो एक शब्द है, आशा रहित। Because now she is stuck in Moab, with a non-Jewish young widows, the Moabite widows, and she cannot go back home, she cannot live here.
क्योंकि वो अब इस समय मोआब की उन दो जवान विधवाओं के साथ फंसी पड़ी है और वो अपनी जगह पर नहीं लौट सकती है। Some people might look at Naomi and say, well, she deserved what was coming her way. कुछ लोग शायद नाओमी को देखकर यूं कहते भी होंगे कि उसको वही मिला जिसके वो लायक थे। Let me tell you, people who say like that have no idea of what God is doing in the life of Naomi. सुनिएगा, उन लोगों को पता तक नहीं है उन बातों के बारे में जो परमेश्वर नाओमी के जीवन में कर रहा है। Friends, God is rich in grace and God is full of mercy. मित्रों, परमेश्वर अनुग्रह का धनी और करुणा से भरा हुआ है। God has not given up on Naomi, no matter what she may think about him. परमेश्वर ने नाओमी से हार नहीं मानी है, यद्यपि नाओमी परमेश्वर के बारे में कुछ भी सोचती हो। God has big plans that are about to unfold. परमेश्वर के पास ऐसी योजनाएं हैं जो उसके लिए खुलना बाकी हैं। Little does she know that one day she will hold a baby in her lap who will be the grandfather of King David. नहीं पता था उस नाओमी को उस समय कि उसी की गोद में एक ऐसा बच्चा आने वाला है जो दाऊद राजा का दादा होगा। Even more, she can never even imagine that her daughter-in-law Ruth, a Moabite maiden, will end up in the line of the Messiah. और उसने तो कल्पना भी नहीं करी होगी उसकी जो मोयाबिन बहू है वो मसीहा की वंशावली में आने वाली है। Naomi's sadness will be turned to joy and she will discover that where sin abound, grace abounds even much more. Naomi उस खुशी को तब पाने जा रही है और जब वो आएगा वो पता उसको लगेगा कि जहां पर पाप बढ़ता है वहां परमेश्वर का अनुग्रह भी बढ़ता रहता है। Friends, even when we disobey God and move away from God, God is still able to perform a restoring work if we are willing to seek His face, willing to follow Him and willing to obey Him. मित्रों, आज भी यदि हम कुछ गलती करें, हम परमेश्वर से दूर चले जाएं, तो भी परमेश्वर हमारी इंतजार में रहता है, हमें वापस लाता है, यदि हम उसको मानने के लिए, उसके पास में आकर क्षमा मांगकर पीछे चलने के लिए तैयार होते हैं। God can take our worst and He can turn it into the best, and that's the kind of God that we serve. परमेश्वर एक ऐसा परमेश्वर है जो हमारे बदतर को हमारा बेहतर बना सकता है। Sometimes we are impatient and we are not willing to wait for God to do His work in His ways. अक्सर हम बिल्कुल भी इंतजार नहीं करना चाहते हैं कि परमेश्वर अपने तरीके से हमारे लिए अपना कार्य करे। There are many people, because of their difficult situations in life, that may be watching me right now, and you are thinking in your heart that life is enough, I must end it right now. ऐसे भी लोग हैं अपनी जिंदगी में इन परिस्थितियों की वजह से, शायद आप सुन रहे हैं, आपने ये सोच रखा होगा, ये जीवन काफी है, इसका अंत करना सही है। Naomi could have thought the same. Naomi ने भी ऐसा ही सोचा होगा. There was no reason for her to live because everything in her life, all the three men in her life is gone. अब उसके सामने जीने की कोई वजह नहीं बची थी। तीनों पुरुष उसकी जिंदगी के महत्वपूर्ण चले गए थे। Friends, your 3 months of struggle, your 6 months of trouble, maybe 6 years of trouble, God can turn it around and you will have another 60 years of God's deliverance, breakthroughs and blessings awaiting in your future. सुनिएगा मित्रों, आपके 3 महीने का दर्द, आपके 6 महीने का या 6 साल की जो मुसीबत है वो 60 साल के ऐसे वर्षों में तब्दील हो सकती है जहां पर आप परमेश्वर का छुटकारा देखने जा रहे हैं। एंड सो एज वी नेविगेट थ्रू वेरी डिफिकल्ट टाइम्स वी मस्ट रिमेम्बर दैट डिफिकल्टीज कैन हैपन एट एनी टाइम। तो जब भी हम कठिन दौर में से होकर गुजरें, पहली बात याद रखें कि कठिनाइयां किसी भी समय में आ सकती हैं। नंबर टू, डिफिकल्ट टाइम फोर्सेस अस टू मेक डिफिकल्ट चॉइसेस। दूसरा, कठिन समय ही हमें कठिन निर्णय लेने के लिए उकसाते हैं।
And finally, difficult times prepare us for a great work of God's grace in our lives. और अंत में यही कठिन समय हमारे जीवन में किए जाने वाले परमेश्वर के अनुग्रह के बड़े काम के लिए हमें तैयार करते हैं. You may not have a clue why this sickness is afflicting your body right now. आपको संकेत भी नहीं मिला होगा कि आज ये जो बीमारी है उसके पीछे का मकसद क्या हो सकता है. You may not have a clue as to why you do not have a job right now. आपको नहीं पता कि यदि आपके पास नौकरी नहीं है तो उसके पीछे का कारण क्या है. You may not have a clue as to why your husband is an alcoholic and he is abusing you physically. आपको नहीं पता कि मेरा जो पति है वो शराबी क्यों है, मुझे पीटता क्यों है. You may have no clue as to why your bank balance is empty today. आपको ये नहीं पता होगा कि आज मेरा खाता खाली क्यों है. But let me tell you today. लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं. God has got the clue and he is in control of why and what of our lives. परमेश्वर को पता है और वही निर्धारित करता है कि मेरे जीवन का क्या हो कैसे हो. So how many of you will say, Lord, I do not want to be a victim of difficulties, but I want to be a victor of God's grace through my difficulties. कितने लोग आज ऐसा कहना चाहेंगे कि परमेश्वर इन कठिन समयों का शोषित नहीं लेकिन परमेश्वर में उसके अनुग्रह का विजेता बनना चाहता हूं. Lord, teach me what you want to teach me during my difficulties. प्रभु सिखा मुझे जो आप मुझे मेरे कठिन दौर में सिखाना चाहते हैं. Help me to learn from my failures, Lord, so that you can take me to the next level of grace, next level of deliverance, next level of miracles. अपनी पराजय में से मुझे सबक सीखना सिखा कि मैं आपके अनुग्रह के, आपके छुटकारे के, आपकी करुणा के अगले स्तर को महसूस कर सकूं. God can turn your miseries into glory. परमेश्वर आपकी सकेती को अपनी महिमा में बदल सकता है. I believe the Lord is speaking to some of you today, right now. मैं विश्वास करता हूं कि परमेश्वर इसी समय आप में से कुछों से बात कर रहा है. If you have grown disheartened, losing your faith, today I want to encourage you to never lose your faith in God, but trust Him. Hang in there, believe in Him. God is faithful, He is merciful, and He will restore you. यदि आपके दिल में वो दर्द है, वो रोधन है, निराशा में आप पड़े हुए हैं, मैं आपको कहकर ये प्रोत्साहित करूंगा कि कभी भी आप हताश न हो, परमेश्वर आपके समक्ष रहता है, वो आपको आगे बढ़ने का मौका देगा. Allow me to pray with you. If you will open your heart to Him, maybe you are facing some challenges right now. इजाजत दे मुझे कि मैं आपके साथ प्रार्थना करें. आपके दिल में भी ऐसी चुनौतियां होंगी जिसमें से आप होकर गुजर रहे हैं. The God who blessed Naomi is available for us today to help you, to redeem you, to restore you. नायोमी की मदद करने वाला वही परमेश्वर आपको छुड़ाने के लिए, आपकी मदद करने के लिए और आपको छुटकारा देने के लिए आपके साथ है. Would you say yes to Jesus? क्या आप यीशु के सामने हां कहेंगे? Would you open your heart to Him? क्या आप अपना दिल उसके समक्ष खोलेंगे? Will you surrender your life into His hands? क्या आप अपना जीवन उसके हाथों में सौंपेंगे? Let's pray. आइए प्रार्थना करें. Father, we thank you for reminding us that you have placed us in this world and in this world we will have troubles. प्रभु हम धन्यवाद करते हैं कि आपने हमें एक बार और याद दिलाया कि इस संसार में जहां पर आप हैं समस्याएं आपके जीवन में आ सकती हैं. When difficulties come, when challenges comes, Lord, help us not to be like Elimelech, running away from where you placed, but to stay put, to stay in your grace, to stay where you called, so that we can reap the rewards of that faithfulness and obedience to the call in our life. और जब जब भी हमारी जिंदगी में परेशानियां और कठिनाइयां आती हैं, हम एलीमेलेक की भांति जगह छोड़कर या बच निकलने की कोशिश करने की बजाय आपके अनुग्रह में, आपके छुटकारे में, जहां पर आपने हमें नियुक्त किया है, बुलाया है, वहीं पर डटे रहने में हमारी मदद कर. Lord, many times we have done what Elimelech have done.
कितनी ही बार प्रभु हमने वही किया जो एलीमेलेक ने किया था। We have looked for our own ways of finding answers to our problems. हमारी समस्याओं के उत्तर हमने खुद अपने तरीके से ढूंढने चाहे। We try to depend on our own intellect and our own wisdom and our own efforts to make things happen when circumstances were against us. और जब जब भी परिस्थितियां हमारे विरोध में लगी तो अपने ही तरीके से सब कुछ अपनी ताकत में अपनी बुद्धि के साथ हमने करने की कोशिश की। But Lord, even when we have done that, Lord, you have been merciful, you have been gracious. लेकिन हमारा इतने करने के बावजूद भी परमेश्वर आप हमारे ऊपर दयालु रहे, करुणामयी बने रहे। And Lord, you have been faithful to restore us. You have been faithful to give us a second chance many times. और आप विश्वास योग्य रहे कि हमको पुनर्वापसी दे, हमको एक दूसरा अवसर दे। So Lord, today we repent of the sins of Elimelech in our lives where we have flown away from your will and from your plan and your purposes. इसलिए प्रभु एलीमेलेक समान उन पापों से आज हम मन फिराते हैं जहां पर हमने अपनी मर्जी के लिए आपके मार्गों को छोड़ना शुरू कर दिया था। Lord, we return to you and plead your mercy today and say, Lord, have mercy on me, this sinner. आज हम आपके पास वापस लौट कर आते हैं और ये प्रार्थना करते हैं, मुझ पापी पर दया कर। Lord, restore me and renew a right spirit within me. मुझे पुनः लौटा लिया और मेरे अंदर एक नया सही आत्मा उत्पन्न कर। Continue to speak to us from this word even throughout this week as we go about doing our business, the things that you called us to do. और जो भी हम करने के लिए जिस व्यवसाय में भी हम इस हफ्ते भर बने रहे, मदद कर कि यही वचन हमसे बातचीत करता रहे। We give you praise, we give you glory and honor. हम आप ही को स्तुति, आदर और महिमा देते हैं। Thank you for this beautiful time of worship and praise and meditation of your word. स्तुति, आराधना और परमेश्वर के वचन के इस सुंदर समय के लिए आपका धन्यवाद। I bless all of God's people today. परमेश्वर के सभी जनों को मैं आशीष देता हूँ। In Jesus' mighty name. यीशु के सामर्थी नाम में। Amen, amen. Amen, amen. May the love of God the Father, the grace of His Son Jesus Christ, and the guiding, comforting presence of the Holy Spirit be with all of God's people now and forevermore. Amen. अब हमारे पिता परमेश्वर का प्रेम, पुत्र यीशु मसीह का अनुग्रह, पवित्र आत्मा की तसल्ली देने वाली, ढांढस बंधाने वाली उपस्थिति अब से लेकर हमेशा हमेशा के लिए पवित्र लोगों पर बनी रहे। Amen. God bless you all. Thank you once again for joining us. प्रभु आप सबों को आशीष दे, हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद। इस पूरे हफ्ते भर परमेश्वर की आशीषें आपके ऊपर बनी रहें।